आज पहली बार बनाई इतनी सारी मैगी। मैं आई हुई थी अपनी नानी के यहाँ पे, तो हम इतने सारे मामी के बच्चे हो गए थे, हम हो गए थे। उसके बाद हमने सोचा कि मैगी की पार्टी की जाए। मैंने पतीला भर के मैगी बनाई, जिसके लिए मैंने 6 पैकेट मैगी मंगा ली थी। कुछ टमाटर और प्याज काट लिए थे, उसमें कुछ घर के बेसिक मसाले डाले, जैसे नमक, मिर्ची, हल्दी और मैगी मसाले को भी डाल दिया था। अब थोड़ा पानी डाल के जैसे टमाटर गल गए, उसके अंदर मैंने अपनी मैगी को मिला दिया था। अब 5-7 मिनट के लिए मैंने मैगी को ढक के रख दिया और वो अपने उबलती रही और ये तैयार है मेरी टेस्टी सी मैगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हुई तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करिएगा। और फिर क्या था, मैंने अपने सभी पार्टी को बैठा लिया नीचे और पत्तलों में सर्व कर करके दे दी। किस किस को मैगी बहुत पसंद है कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। और कभी ऐसे मैगी बनाइए, इतनी सारी मैगी एक साथ। अब मिलते हैं मेरे न्यू रेसिपी के साथ। इतने मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बाय।